नमस्कार। यहाँ हम बात करते हैं आयुर्वेद योग की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुख में जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा खांसी के बारे में। जब प्राणवायु का उदान वायु के साथ वेग के साथ बाहर निकलता है तो कुछ शब्द धो धो या खो खो की आवाज़ करता है, उसे खांसी या कास कहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार खांसी के प्रकार सभी आचार्यों ने, महर्षि चरक, बाणभट्ट, सुश्रुत ने 5 प्रकार की खांसी बताया है। वातज, पित्तज, कफज, क्षयज, छतज। खांसी के पूर्व रूप: कंठ में खुजली का होना, स्वर आवाज़ का फटकर निकलना, अरुचि होना, भूख न लगना आदि। आज हम बात करेंगे वातज खांसी की, यानी सूखी खांसी की। इसमें छाती, फसली, कनपट्टी, हृदय एवं सिर में दर्द होता है। कुपित वायु वात मुख, छाती एवं कंठ को सुखा देती है। खांसी की आवाज़ जोरदार होती है, मुख से क्रांति व रौनक बिगाड़ देती है। शरीर कमजोर हो जाता है, गला बैठ जाता है, नींद सी आया करती है, सुस्ती आती है, स्वर फटा रहता है, सूखा कफ गले में लगा रहता है, कफ मुश्किल से निकलता है। कफ बलगम निकलने से रोगी को आराम हो जाता है। इसे साधारण भाषा में सूखी खांसी भी कह सकते हैं। इसकी चिकित्सा: वात रोग की या सूखी खांसी की चिकित्सा में कफ बलगम मुश्किल से निकलता है, इसलिए वात रोग की सबसे अच्छी चिकित्सा तेल है। यहाँ पर भी वातनाशक जड़ी बूटियों के योग से बनाया तेल प्रयोग करना चाहिए। इनमें वातनाशक तेल अलसी का तेल सर्वोत्तम है। अलसी का तेल या पिपलादि घृत को खांसी के लिए सर्वोत्तम बताया गया है। इसके साथ ही वातज खांसी एवं हर प्रकार की खांसी के लिए आयुर्वेद में हजारों प्रकार की जड़ी बूटियों के योग भरे पड़े हैं। वात खांसी के लिए कुछ जड़ी बूटियाँ योग: इसमें कचूर, छोटी पीपल, नागरमोथा, जवासा, भारंगी और काकड़सिंगी, इन सबको बराबर बराबर मात्रा में लेकर पाउडर बना लीजिए। फिर उसमें गुड़ मिला दीजिए, या इस पाउडर में गुड़ न मिलाकर 2 से 3 ग्राम पाउडर काले तिल के तेल में मिलाकर इस दवाई का अवलेह या चटनी बनाकर दिन में 2 से 3 बार इस दवाई को चाटने से सूखी खांसी में आराम हो जाता है। जिसे तेल पसंद न हो वह शहद के साथ चाट सकते हैं, मगर तेल सर्वोत्तम अनपान है। सौंठ, जवासा, काकड़सिंगी, कचूर, दाख और मिश्री सबको समान मात्रा में लेकर पाउडर बना लीजिए एवं इसकी मात्रा दिन में 2 से 3 ग्राम काले तिल के तेल के साथ मिलाकर चाटने से भी वात या सूखी खांसी ठीक हो जाती है। सुबह मक्खन एवं मिश्री एवं रात को सोते समय मलाई एवं मिश्री खाने से भी वात की खांसी ठीक होती है। पंचमूल के क्वाथ को पीने से भी वात की खांसी ठीक होती है। वातज खांसी में 10 मूल घी भी लाभकारी है, या 10 मूल के पानी को दूध के साथ मिलाकर पीने से भी वात की खांसी ठीक हो जाती है।